आज बनने वाला है टेस्टी अंडा ब्रेड रेसिपी। तो आइए फिर बिना देरी के शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ पे ले लिया है पहले से ही अंडा। उसमें मैं डाल रही हूँ बारीक कटा प्याज, हरी मिर्च, धनिया का पत्ता, नमक और इसे मिक्स कर देना है। तावे पे थोड़ा सा तेल डालेंगे और अंडे को डाल देंगे। इस तरीके से डालने के बाद ना 2 ब्रेड को पहले ही मैंने लगा के निकाल लिया और जिस तरीके से वीडियो में दिखाया जा रहा है उस तरीके से आप कर लीजिए। और क्या करना है, जो हमने पहले से ही ब्रेड को निकाल के रखा था ना उसे लगा देना है। लगाने के बाद उलट पलट के अच्छे से हमें इसे सेक लेना है। सेकने के बाद मैं इसे कट कर रही हूँ और कट करने के बाद एक बार और कट करके इसे आप चटनी के साथ एंजॉय कर सकते हैं। तब तक के लिए बाय।